أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إله الأولين والآخرين والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على من بعثه الله رحمة للعالمين نبينا وإمامنا وقدوتنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد قال الله سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى قابل احترام صدر اجلاس معزز حضرات علماء عمائدین شہر اور نوجوانان ملت اور قابل احترام اسلامی ماؤں اور بہنوں پیارے بچوں اللہ تعالیٰ کا بے پناہ شکر و احسان کہ ایک طویل عرصے کے بعد رام کوپم کے اس میدان میں آپ سب لوگوں کے سامنے کھڑے ہونے اور آپ لوگوں سے ملنے کا یہ موقع اللہ تعالیٰ نے مجھے عنایت کیا ہے۔ تو چونکہ وقت ہمارے پاس بہت مختصر ہے مغرب کی اذان میں، تو میں سیدھے اپنے موضوع کی طرف آ رہا ہوں کہ مجھے اصلاح نوجوان کے عنوان پر، اس موضوع پر آپ لوگوں کے سامنے کچھ باتیں رکھنی تھیں۔ حضرات و خواتین، ہم میں سے ہر شخص اس بات کو بہت اچھی طرح سے جانتا ہے کہ ہر انسان کی زندگی میں جوانی کا مرحلہ انتہائی قیمتی مرحلہ ہوتا ہے، ایسا قیمتی مرحلہ کہ آپ کہیں کہ یہ بالکل انمول مرحلہ ہے، کہ اس کی آپ کوئی قیمت بھی نہیں لگا سکتے ہیں تو بالکل بے جان ہوگی بات۔ سب کو معلوم ہے کہ یہ مرحلہ، جوانی کا مرحلہ، دو کمزوریوں کے درمیان آنے والا مرحلہ ہے۔ ایک بچپن کی کمزوری ہوتی ہے اور ایک بڑھاپے کی کمزوری ہوتی ہے، اور ان دونوں کے درمیان آنے والا یہ جوانی کا مرحلہ ہوتا ہے۔ اور اسی مرحلے میں ایک انسان، اس کے اپنے عزائم بڑے بلند، اس کے اپنے ارادے بڑے پختہ، اور ایسے ایسے کام کرنے کا حوصلہ اس کے اندر ہوتا ہے کہ دیگر اور اپنی عمر کے مرحلے میں وہ چیز اس کے اندر نہیں پائی جا سکتی ہے۔ تو اسی وجہ سے ہمارے اپنے دین میں بھی یہ جوانی کا جو مرحلہ ہے، اس کو بڑا اہم مرحلہ قرار دیا گیا اور اس کی اہمیت بھی ہم کو بتائی گئی۔ یہ جان لینا ہمارے لیے جوانی کے اس مرحلے کی اہمیت اور اس کی عظمت اور اس کی فضیلت کے لیے، کہ جنت میں جب اللہ تعالی جنتیوں کو داخل کریں گے تو سب کے سب جوانی کی حالت میں جائیں گے۔ یہ اللہ تعالی کا اپنا فیصلہ ہے کہ جوانی کی حالت میں ہی سارے جنتی ہوں گے، وہاں کوئی بوڑھا نہیں ہوگا۔ تو یہ جوانی کا مرحلہ جو انسان کے لیے انتہائی قیمتی مرحلہ ہوتا ہے، تو اس مرحلے کی اہمیت پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اپنے ان الفاظ میں ادا کرتے ہیں، بیان کرتے ہیں کہ وہ جو سات قسم کے خوش نصیب جن کو اللہ رب العالمین کل قیامت کے دن اپنے عرش کے سائے میں جگہ دے گا، تو ان میں سے آپ نے اس نوجوان کو بھی گنایا جو اللہ تعالیٰ کی بندگی میں پروان چڑھتا ہے، پرورش پاتا ہے۔ وَشَابٌ نَشَأَ فِي عِبَادَتِ اللَّهِ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، تو ہر نوجوان اس کے اپنے اس جوانی کے مرحلے میں گویا اس کے اپنے پاس یہ موقع ہاتھ میں آیا ہوا ہے کہ وہ اگر اپنے پروردگار کے عرش کے سائے میں جگہ بنانا چاہتا ہے تو بنا سکتا ہے۔ اس کے لیے ایک ہی شرط اللہ تعالیٰ نے یہ رکھی کہ وہ اپنی جوانی اپنے پروردگار کی بندگی میں گزارنے کی کوشش کرے۔ بندگی کس کو کہا جاتا ہے؟ ہر وہ کام اور ہر وہ بات
जिससे अल्लाह रब्बुल आलमीन खुश हो जाते हैं और उससे राजी हो जाते हैं, चाहे उसका ताल्लुक जाहिर से हो कि बातिन से हो, ऐसे हर काम और हर बात को बंदगी कहा जाता है। तो गोया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये बता रहे हैं कि एक ऐसा नौजवान जो अल्लाह ताला की मर्जी मालूम करके हर काम में हर बात में कि अल्लाह ताला को क्या काम खुश कर सकता है, कौन सी बात खुश कर सकती है और किस काम से और किस बात से अल्लाह रब्बुल आलमीन नाराज होते हैं, ये सारी जानकारी लेकर और अल्लाह ताला की मर्जी के मुताबिक अल्लाह ताला को खुश करने वाले काम करते हुए अपनी जवानी गुजारता है और अल्लाह ताला को खुश करने वाली बातों में अपनी जवानी अगर लगाता है, तो ऐसे जवान के लिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यकीन दिलाते हैं और बशारत देते हैं कि कल क़यामत के दिन जबकि कहीं किसी चीज़ का कोई साया नहीं होगा, उस वक्त अल्लाह ताला ऐसे बंदे को भी जिसने अपनी जवानी बिल्कुल अल्लाह ताला की बंदगी में लगा दी, गुजार दी, उसको अल्लाह ताला वहां पर जगा देंगे। सारे लोग ये जानते हैं कि एक जवान अल्लाह ताला की जवानी में, अल्लाह ताला की इबादत में, बंदगी में अपनी जवानी अगर गुजार दिया तो क्या उसके बाद वो अल्लाह ताला की नाफरमानियों में भी जिंदगी गुजार दे तो क्या उसको जन्नत नसीब हो जाएगी, क्या उसको अर्श के साए में जगह मिल जाएगी? ये बात सब जानते हैं कि जवानी का मरहला ही ऐसा मरहला होता है कि जिसमें इंसान अगर अपने नफ्स पर काबू पा लिया, अल्लाह ताला की मर्जी के मुताबिक चलने का आदि उसको बना दिया, तो फिर उसके बाद जवानी जब ढलने लग जाएगी, खत्म होने लग जाएगी, उसके बाद उसके अपने नफ्स पर उसको काबू पाना और कंट्रोल करना और भी आसान हो जाता है। और उसके बाद जब वो जवानी में उसके कदम नहीं फिसले और अल्लाह ताला की मर्जी के खिलाफ अगर नहीं उठे तो फिर उसके बाद की जिंदगी में उसके कदम और भी अल्लाह रब्बुल आलमीन की मर्जी के रास्ते पर उठते रहेंगे। तो इसलिए ये बशारत सुनाई गई है कि एक ऐसा नौजवान जिसने अपनी जवानी अल्लाह ताला की बंदगी में गुजार दी, तो जाहिर सी बात है कि ये ऐसा मरहला कि इस मरहले में अगर किसी ने अपने आप पर काबू पा लिया, जवानी ही का ये मरहला ऐसा होता है कि इसमें अगर आदमी बनना चाहता है तो बन जाता है, बिगड़ना चाहता है तो बिगड़ जाता है। तो ये ऐसा मरहला, बल्कि हर कौम के अंदर कौम की उसकी अपनी कामयाबी और इन सब का राज अगर देखा जाए तो उस कौम के, उस मिल्लत के नौजवानों के अच्छे होने या बुरे होने में छुपा हुआ होता है कि जिस कौम के, जिस मिल्लत के नौजवान अगर सुधर जाएं और वो अपनी कौम के लिए और अच्छा काम करने लगते हैं तो तब यकीनन वो कौम कामयाब भी होती है। आप देख लीजिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी, आपके ज़माने में कितने नौजवान सहाबा थे जिन्होंने अपनी सारी जवानी अल्लाह ताला की बंदगी में और अल्लाह की मर्जी में गुजारना उन्होंने जन पसंद किया, और उसी के नतीजे में अल्लाह ताला ने उन लोगों के कदमों में हर जगह की कामयाबी, हर चीज़ की कामयाबी अल्लाह ताला ने डाल दी। तो ये जवानी ही का मरहला कि अल्लाह ताला ने सूरह कहफ़ में चंद नौजवान जो कि कदीम ज़माने में गुजर चुके थे और उन लोगों ने अल्लाह ताला को अपना परवरदिगार माना, ऐसे माहौल में जहां बुत परस्ती हो रही थी, अल्लाह ताला को बिल्कुल उसका इनकार किया जा रहा था और अल्लाह ताला के साथ शिर्क किया जा रहा था, तो ऐसे माहौल में चंद नौजवान ही तो खड़े हुए थे जिन्होंने अल्लाह ताला को अपना रब माना और उस पर ईमान ले आए। अल्लाह ताला क्या बताते हैं कि इन्नहुम फितयतुन आमनु बिरब्बिहिम वज़िदनाहुम हुदा, कि ये नौजवान जब अल्लाह ताला पर कमा हक्कहु ईमान ले आए तो ये अल्लाह ताला की तरफ से उन लोगों के लिए मजीद और हिदायत का भी सामान हुआ। तो एक नौजवान अपनी जवानी में वो अज़्म कर सकता है, पुख्ता इरादा कर सकता है कि मैं अल्लाह रब्बुल आलमीन की मर्जी के मुताबिक ज़िंदगी गुजारूंगा, तो ऐसे में यकीनन अल्लाह ताला की तरफ से उसके लिए आजमाइश तो होगी लेकिन अल्लाह ताला उसकी हर तरह से मदद ज़रूर करेंगे।
हम सब उस हदीस को भी बार बार सुन चुके होंगे जिसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बताते हैं कि क़यामत के दिन हशर के मैदान में हर बंदे से सवालात होंगे, चार सवाल। तो उसमें से एक सवाल इंसान की उम्र के मुतालिक होगा, वअन उम्रिही फीमा अफना। हर इंसान से उसकी अपनी ज़िंदगी के बारे में सवाल होगा कि तूने अपनी ज़िंदगी कहाँ खपाई। लेकिन ज़िंदगी के अंदर जवानी का मरहला भी खुद दाखिल है, मगर इसके बावजूद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये भी बताते हैं कि ज़िंदगी के इस मरहले के ताल्लुक से खुसूसी सवाल होगा, वअन शबाबिही फीमा अबलाह कहकर, कि उसकी अपनी जवानी से मुताल्लिक खुसूसी सवाल किया जाएगा कि तूने किस तरह की आजमाइशों में अपनी ये जवानी खपाई। तो ये सिर्फ इसी वजह से कि जवानी का ये मरहला, चाहे वो लड़का हो कि लड़की हो, सबके लिए बड़ा अहम मरहला होता है। लेकिन आज अगर हम हमारे अपने मुआशरे के नौजवानों पर नज़र डालते हैं कि ये जवानी कितनी कीमती चीज़ है, सब जानते हैं कि जवानी एक मरतबा जब ढल गई, ख़त्म हो गई, तो फिर ये मरहला वापस लौट कर नहीं आता। कोई भी जिंदगी का मरहला, गुजरा हुआ वक्त, गया वक्त फिर हाथ आता नहीं, सब जानते हैं। मगर इसके बावजूद आज हमारे अपने मुस्लिम नौजवान लड़के और लड़कियों के हालात पर अगर ज़रा निगाह डालते हैं तो किस तरह से जवानी को बड़ी बेदर्दी के साथ ये लोग इसका खून करते चले जा रहे हैं। और एक मौका जो अल्लाह ताला ने उन्हें दिया है कि अपनी उखरवी कामयाबी के लिए अपनी जवानी को जामिन बनाने का, इस मौके को अपने हाथ से खोते हुए नजर आ रहे हैं। और सारे दुश्मनों को अच्छी तरह से मालूम है कि नौजवान, खासकर मुस्लिम नौजवानों को अगर बिगाड़ की तरफ हम लेकर चले जाएंगे और उनको जरा भी संभलने नहीं देंगे, उनके अपने दीन के सही रास्ते पर रहने नहीं देंगे, तो ऐसी सूरत में मुस्लिम कौम पर हमारा अपना गलबा, हमारा अपना तसल्लुत बाकी रहेगा। जिस दिन मुस्लिम कौम के नौजवान बेदार हो जाएंगे और वो अपने दीन की तरफ लौट कर आ जाएंगे और दीन पर अमल करने पर फख्र महसूस करेंगे, तो फिर उसके बाद मुस्लिम कौम पर कोई गलबा नहीं पा सकता। इसी वजह से आज हमारे अपने मुस्लिम नौजवान लड़के और लड़कियों के सामने जमाने भर की इतने चैलेंजेस हैं, कदम कदम पर उनके अपने सामने ऐसे ऐसी चीज़ें लेकर आते हैं कि जिसमें हमारे अपने नौजवान, अगर उनका ईमान मजबूत ना हो, उनका अकीदा अगर मजबूत ना हो, तो बड़े आराम से फिसल जाते हैं, उनके कदम बहक जाते हैं। तो हमारे अपने नौजवानों को अगर अपने ईमान की, अपने दीन की हिफाजत करनी है तो अपनी इस जवानी की हिफाजत उनको ज़रूर करनी होगी। खासकर सारे दुश्मन मिलकर हमारे अपने नौजवानों पर दो तरह के यलगार करते हैं, उन पर हमले करते हैं कि एक तरफ से शहवात के रेले में उनको बहा देना चाहते हैं, हर किस्म की बेहयाई, बुराई उनके सामने ऐसे लेकर आते हैं कि जवान इन बेहयाइयों को देखकर इनसे बिल्कुल बाज नहीं आ सकता। कभी ना कभी अगर लोगों के सामने ना सही, तन्हाई में बहुत सारे नौजवान बहक जाते हैं, भटक जाते हैं और ऐसे ऐसे काम कर जाते हैं कि उनको बाद में पछताना पड़ता है, अफसोस होता है। तो एक तरफ से शहवात का एक बहुत बड़ा सैलाब उनकी तरफ जो है क्या उमड़ कर आता है और इस सैलाब में वो बहते नजर आ जाते हैं, लड़के हों के लड़कियां। तो दूसरी तरफ शुकूक और शुबहात भी इस तरह से उनके अपने जहनों में डालने की कोशिश करते हैं, दीन के खिलाफ, नबी के खिलाफ और बहुत सारी चीज़ों के खिलाफ जो दीन के मुसलमा चीज़ें, उन सब के खिलाफ नौजवानों के जहनों में ऐसे शुकूक और शुबहात पैदा करते हैं कि जिसकी वजह से हमारा अपना नौजवान अपने दीन और ईमान का सौदा कर लिया करता है।
ये दो बड़ी अहम चीज़ें हैं कि एक तरफ से बेहयाई और शहवात का सैलाब और इसमें बहते हुए, तो दूसरी तरफ शुकूक व शुबहात में हमारे अपने नौजवानों को ऐसा बिल्कुल उनके ईमान को मुतजलजल कर दिया जाता है, उनको बिल्कुल यानी कदम जमाने नहीं दिया जाता है, किसी ना किसी तरह के शक व शुभे में डालकर उनके अपने दीन को, उनके अपने जो ईमान को बिल्कुल डगमगाने वाला बना दिया जाता है। तो इसीलिए प्यारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने खुसूसी तौर पर जवानों की जमात को शहवात के धारे में कहीं वो बहते ना चले जाएं, आपने खिताब करके फरमाया कि या माशर शबाब मन इस्तता मिनकुमुल बाअत फलयतज़वज, ऐ नौजवानों की जमात, तुम में से जो कोई भी शादी करने की इस्तेआत रखता है, हर तरह से जैसे शादी करनी है, तो उसको चाहिए कि वो शादी कर ले। फल या तज़वज, क्यों? आपने बताया फ़इन्नहु अहसनु लिल्फर्ज व अगव्वु लिल्बसर, क्योंकि शादी कर लेने के बाद आदमी अपनी निगाहों की भी हिफाजत कर ले सकता है और अपने शर्मगाह की भी हिफाजत कर ले सकता है, और ये दोनों ऐसे आज़ा हैं कि इनकी वजह से ही आदमी शहवात में बहुत ज़्यादा पड़ता है। इसीलिए आप देखेंगे कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने भी जब मोमिन मर्दों और औरतों को अपनी निगाहें नीची रखने का हुक्म दिया, तो वहाँ दोनों बातों को एक साथ जोड़कर अल्लाह ताला ने बताया कि कुल लिल्मुमिनीन यगुज़ू अबसारहुम व यहफ़ज़ू फुरूजहुम, कहकर कहे नबी आप मोमिनीन से कह दीजिए कि वो अपनी निगाहों की हिफाजत करें और अपने शर्मगाहों की भी हिफाजत करें, अपनी निगाहें नीची रखें और अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करें। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी खासकर नौजवानों को ये हिदायत दे रहे हैं कि आप अगर जवानी के मरहले में आ गए और आपके अंदर शादी करने की इस्तेआत पाई जाती है, हर तरह से कुदरत पाई जाती है, तो आपको शादी कर लेनी चाहिए कि यही चीज़ आपके अपने निगाहों की हिफाजत, शर्मगाह की हिफाजत के लिए जामिन है। और अगर कोई बंदा शादी करने की कुदरत नहीं रखता है, तो आपने उस बंदे को क्या रहनुमाई की? फरमाया कि वो रोज़ा रखा करे, कसरत से रोज़ा रखा करे, क्योंकि ये रोज़ा रखना उसके अपने लिए बहुत सारे फितनों, बहुत सारे आजमाइशों से बचने के लिए ढाल बनेगा। क्योंकि रोज़ा रखने की वजह से आदमी जब खाली पेट होता है और उसको जो है कि भूख प्यास सताती रहती है, तो फिर ऐसी सूरत में शहवात का ख्याल उसके अपने दिल में नहीं आता, उसके अपने दिलो दिमाग में नहीं आता। तो बहरहाल ये हमारे अपने नौजवान हैं, हम सबको अच्छी तरह से मालूम होना चाहिए कि हमारे अपने नौजवान अगर ख़ुद अपनी जवानी की हिफाजत नहीं कर पा रहे, उन्हें अपनी जवानी की अहमियत का इल्म नहीं है, तो उनको याद दिलाना चाहिए। बड़े लोगों की जिम्मेदारी है, हर घर के जितने भी बड़े माँ बाप हैं या कोई और जिम्मेदार, उनके जो भी सरपरस्त हैं, उनको चाहिए कि अपने मातहत नौजवानों को उनकी अपनी जवानी के बारे में याद दिलाए और बताए कि ये अल्लाह ताला की अता करदा एक नेमत है, जहाँ अल्लाह ताला हर किस्म की नेमत के बारे में कल क़यामत के दिन सवाल करेंगे, तो वैसे ही अपनी जवानी के बारे में भी अल्लाह ताला हमसे सवाल करेंगे, तो इसके लिए जवाब हमको तैयार करना होगा। तो ये प्यारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम थे जिन्होंने नौजवानों को ख़ास खिताब करके ये जो क्या हिदायत दी थी। तो बहरहाल अब ये ज़माना जिससे हम गुज़रते जा रहे हैं, आए दिन टेक्नोलॉजी में जिस कदर जी तरक्की होती जा रही है, इसमें दिन ब दिन जैसी तरक्की होती जा रही है, तो वैसे ही शहवात और बेहयाइयाँ बिल्कुल खुले आम हर एक के बिल्कुल जन के फिंगर टिप्स पर जो है नज़र आती हैं, कि एक बस उसको जो है टच करने की ज़रूरत होती है, स्क्रीन पर उसके सामने सारी बेहयाइयाँ बिल्कुल जो है आने के लिए तैयार होती हैं। तो ऐसे दौर में, ऐसे ज़माने में यकीनन दीन पर कायम रहना और ख़ासकर जवानी के मरहले में दीन पर कायम रहना और अल्लाह ताला की मर्ज़ी के मुताबिक अपना हुलिया बनाना, अपने कपड़े पहनना ओढ़ना और रहना सहना, सोना जागना, उठना बैठना, खाना पीना, हर काम
अल्लाह ताला की मर्ज़ी के मुताबिक और उसके अपने जो है कि हिदायत के मुताबिक करना और ख़ास कर एक नौजवान के लिए बहुत बड़ा चैलेंज है। मगर इसके बावजूद एक मुस्लिम नौजवान है तो उसे अपने रब पर भरोसा होना चाहिए कि अल्लाह ताला तो यही बताते हैं कि मेरा बंदा अगर मेरी तरफ चल कर आता है तो मैं उसकी तरफ दौड़ कर आऊँगा जी। तो ये अल्लाह ताला का अपना वादा है कि जो अल्लाह का होना चाहता है अल्लाह ताला उसका ज़रूर होकर रहेगा। तो ख़ास कर मेरी अपनी दरख्वास्त हमारे अपने मुआशरे के नौजवान बच्चों और बच्चियों से कि वो अज़्म करें, इरादा करें कि मेरी अपनी जवानी मैं इसकी पूरी भरपूर हिफाजत करूँगा और मैं अपने इस जवानी को अल्लाह ताला की मर्ज़ी के मुताबिक गुजारने की मैं पूरी कोशिश करूँगा। अगर बंदा इरादा करेगा, अज़्म करेगा तो यकीनन अल्लाह ताला उसकी मदद फरमाएगा, उसकी नुसरत फरमाएगा और उसकी जवानी की हिफाजत भी अल्लाह ताला फरमाएगा और फिर उसे भी उन साथ खुश नसीबों में अल्लाह ताला जगह देंगे कि जिसने या जिनको जरा क्या अपने अल्लाह ताला के अर्श के साए में जगह मिलने वाली है। तो मैं अपनी बात को ख़त्म करते हुए, क्योंकि वक्त मुख्तसर है और इसके बाद भी एक और अहम तकरीर आप लोगों को सुननी है, तो मैं अपनी बातें इसी पर ख़त्म करते हुए दुआ करता हूँ अल्लाह रब्बुल आलमीन से कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारी अपनी उम्मत के नौजवानों की तू हिफाजत फरमा, नौजवान बच्चे बच्चियों की सबकी परवरदिगारा तू ही हिफाजत फरमा और ख़ास कर इस दौर में जबकि कदम कदम पर आजमाइशें उनके सामने आ रही हैं, फितनों का सामान उनके सामने आ रहा है, तो ऐसे में परवरदिगारा तू ही उनकी हिफाजत फरमा। आमीन। व आखिरु दावाना अनिल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु वसल्लम अला नबीना मुहम्मद व अला आलिही व असहाबिही अजमाइन।